नेचर कैंप माने जे आपन को सब बेले घंच जंगल भीतर को जीवा ही पड़ो सेमती किसी माने न थाए। जातीय राजपथर मात्र 100 मीटर दूर में आपन को नेचर कैंप मिल जाए। गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू ट्रेंड्स ऑफ ओडिशा। एटा हूँ रंभा चिलिका लेक व्यू पॉइंट। ये जानी पारे कि आज आम साउथ ओडिशा जाऊे। एक्चुअली मोर भाईजाक जीवार प्लान था आ होटेल बुक भी सरी किंतु ये भाया क्लाउडी वेदर प्लान को कैंसल करने को पड़ा। किंतु मुझे तो छुट्टी अलरेडी नहीं सारी तेणु प्लान कली कि छुट्टी को वेस्ट न करी ए पाखर आउ किसी जगह को बुले देखा। मु आगर कुलडीहा और सिमलीपाल नेचर कैंप भी जाइए तेणु आउ किसी नेचर कैंप को बुली जावाक प्लान कली। गंजाम नेचर कैंप्स मत यूनिक लगे। ये पाखरे ही एक्चुअली 4टी नेचर कैंप रही। ब्लैकबक नेचर कैंप, सालुआपल्ली नेचर कैंप, जायंट स्क्विरल नेचर कैंप एवं भंजानगर नेचर कैंप। सालुआपल्ली मझामझी जगार अच्छी तेणु बाकी सब नेचर कैंप को यू कभर करहब। एक्चुअली नेक्स्ट डे प्लान अच्छी कि जिरांग मनास्टर देखला परे गंडाहाती फॉल्स होगी भुवनेश्वर को रिटर्न करवा। तेणु एबे आमे सालुआपल्ली नेचर कैंप जाऊे। एक्चुअली नेचर कैंप लोकेशन तो क्लियर जना पड़नी आ गूगल मैप रे फोटो सब मिक्स हो जाइए तेणु निजक ही खोजा को पड़ो। कवि सूर्यनगर मार्केट एरिया स्टार्ट हो गला एवं रास्तार बहुत ट्राफिक अच्छी। रास्ता तो पतला अच्छी किंतु लोक गाड़ी मोटर बेसी। एटा हूँ बरा नई पोल टिके आगर ही यह ऋषिकुल्या नदी सहित मिसी। एटा है आसिका छक एवं एठू राइट टर्न नेला परे सालुआपल्ली नेचर कैंप और 34 किलोमीटर दूर अच्छी। अरे ये नेचर कैंप बोर्ड लगी ना कौन? गूगल मैप तो आहरी आगे भंजनगर पाखक पॉइंट करुच्ची। तो ये नेचर कैंप थी बोधे। चलो तो बुलिकी देखा। अच्छा ये नेचर कैंप अच्छी ताले किंतु गूगल मैप तो आहरी दूर शो करथिला। ये राइट साइड गोटे गेट अच्छी ना यहाँ नेचर कैंप नुह। ये नेचर कैंप बाम कड़े अच्छी किंतु गेट क्लोज अच्छी आउ कई आखपाखे देखा जाना। एंट्री रोड पतला अच्छी आउ साइड रे खाल भी अच्छी तेणु केयरफुल रहा पड़ो। बुकिंग तो होती तेणु निजे गेट खोलिकी जावा। यू नेचर कैंप बिल्डिंग देखा गलानी जोटा कि गूगल मैप फोटो थिला। एठी भी रास्ता अच्छी किंतु गाड़ी जीवनी आगरे आउ गोटे रास्ता अच्छी तो से रास्ता होगी जीवा। एठी बढ़िया सुंदर बगीचा गोटे कराही आ नेचर कैंप बिल्डिंग पछक ही घंच जंगल सब स्टार्ट होची। एक्चुअली एटिका स्टाफ सब अनप्रिपेयर्ड थिले कहले कि तांको पाखक ऊपर मेसेज आसनी तेणु लंच भी प्रिपेरेसन किसी करना। जहाँ भी हो से माने पाख होटेल लंच आनिकी देले। रेस्ट परे चलते एबे नेचर कैंप को बुलिकी देखिबा। ऊपर छात उपरे गोटे बालकनी टाइप रो करा हेछि। चलंतु सेठुर व्यू देखिबा। एठी बसिया पई व्यवस्था अछि एवं बसिकी आपण आराम रे नेचर को एन्जॉय करि परिबे। पार्क एवं बालकनी रो सुंदर डेकोरेशन मध्य करा हेछि। तले डाहाण कड़े टेंट सब भी रही जहाँ बर्तमान ऑफ सीजन पे बंद अच्छी। नेक्स्ट शॉट ड्रोन वीडियो रे आछि। सालुआपल्ली नेचर कैंप भुवनेश्वर प्राय 200 किलोमीटर दूर अच्छी आ सीधा रास्ता किसी ना
तेणु खलिकोट होइकी बोला रास्तार जावाक पड़ो। नयागढ़ होइकी गले 170 किलोमीटर पड़ो, किंतु रास्ता सेते भल नहीं। आउ लास्ट टाइम तो रोड क्लोजर भी थिला। नेचर कैंप रे लंच नेचर कैंप रे ही मिले, तेणु भल रास्ते जाइकी टाइम रे पहुँचवा ही भल। ए नेचर कैंप रे एटा यूनिक लागला कि यह नेशनल हाईवे 157 रु मात्र 100 मीटर दूर अच्छी, तेणु आपण लो ग्राउंड क्लीयरेंस थिबा गाड़ी रे आसी परिबे। आउ गोटे कथा कि एठी आपण कार को निज रूम पाखरे रखी परिबे। घंच जंगल सब बिल्डिंग रे पछको ही स्टार्ट होउची, तेणु जीवजंतु को डर आपण को लागि पारे। रात्रि स्टाफ तांको घर को मध्य पळांती, तेणु आपण को केयरफुल रहबा को पड़िबो। किंतु ए नेचर कैंप रे इलेक्ट्रिसिटी और एयर कंडीशनिंग रही, तेणु आपण गैजेट सब को आराम रे चार्ज करि पारिबे। एठी दुईटी कॉटेज टूरिस्ट मानक पई रही एवं मझिरे किचन एरिया अछि। किंतु एठी को आउटसाइडर लोक मानक भी अलाउ अछि। से माने पार्क को बुलाबुली करबा को आसंती, तेणु आपन गोटे कम प्राइवेसी मिल पारे। किंतु प्राइसिंग दृष्टि एसी आकोमोडेशन पई अलगा नेचर कैंप कंपैरिजन रे यह टिके सस्ता अछि। टैक्स मिसला परे यह कॉटेज रो कॉस्ट प्राय 25 पाखापाखि पड़ो। यह देब्रीगढ़ रो एसी कॉटेज प्राइस ठू बहुत कम अछि, जहाँ 7000 पाखापाखि पड़ जाए।